First of all, a very good afternoon all of you present over here. और आज जो मेरी ये पोएट्री है ये मेरे दिल के बहुत बहुत करीब है. इसमें एक छोटी सी कहानी है जिसको मैंने अपने शब्दों में पिरोने की कोशिश की है और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को शायद पसंद आए और मुझसे कोई गलती हो तो प्लीज़ माफ़ कीजिएगा. और मेरी पोएट्री का टॉपिक है वो चांद और मैं. खामोश सी वो एक रात थी, उस रात में कुछ एक बात थी. चुप थी मैं और मेरी तन्हाई भी. उस काली स्याही में एक गहराई थी. न जाने किस सोच में डूबा था मेरा दिल, न जाने किस सोच में डूबा था मेरा दिल. जब ठंडी हवाओं ने मुझे छुआ तब अचानक कुछ याद आया. एक अरसा सा गुजर गया था तारों को तकते हुए. चांद ने मुझे देखकर अकेले पूछ ही लिया कि अरे पगली, इस चांदनी रात में तू तारों को क्यों तक रही है. सारी दुनिया अपने आंखों को सुकून देती है चांद को तक के, और एक तू है कि तारों से अपनी आंखों को जला रही है. मैं मुस्कुराई और कहा कि ऐ चांद, तू बड़ा नादान है. लोग अकेले तन्हाई में बैठ के तुझे देख के रोते हैं. लोग अकेले तन्हाई में बैठकर तुझे देख के रोते हैं. किसी अपने के खोने के गम में अपने अश्क जला देते हैं. चांद बहुत जोर से हंसा मेरी इस बात पर और बोला कि अरे पगली, तू बिल्कुल पगली है, तुझे कुछ नहीं पता. लोग तो मोहब्बत की दास्तान लिख देते हैं मुझे देख के, और तू कहती है कि अश्क जला देते हैं. एक दफा मेरी तरफ देख तो सही, तेरा क्या ही चला जाएगा. मैंने चांद की तरफ नहीं देखा. मैंने उससे कहा कि तू आज सुनना चाहता है ना तो सुन. एक चांद मेरे लिए तेरी ही जैसा उस खुदा ने ज़मीन पर उतारा था. एक चांद तेरे जैसा मेरे लिए उस खुदा ने ज़मीन पर उतारा था, और मैंने भी उस चांद को उस खुदा से भी ऊपर माना था. दिन बदला, महीने बदले, और बदला उस चांद का तेवर भी जो मैंने कभी सोचा न था. दिन बदला, महीने बदले, और बदला उस चांद का तेवर भी जो मैंने कभी सोचा ना था. पल भर में मुझे पराया सा कर दिया. पल भर में मुझे पराया सा कर दिया. तिनको जैसा बिखेरा था. उस बेरहम ने वफा की सज़ा भी मुझे कुछ यूं दी थी. उस बेरहम ने वफा की सज़ा भी मुझे कुछ यूं दी थी. इश्क के खंजर से बने जख्म आज भी हरे हैं मेरे. इश्क के खंजर से आज भी जख्म हरे हैं मेरे. मेरी कहानी को उसने कुछ यूं बर्बाद किया कि जैसे किसी पुराने पन्ने को फाड़ा हो, ऐसे टुकड़े किए मेरे. आज भी सिल रही हूँ उन चीथड़ों को, आज भी सिल रही हूँ उन चीथड़ों को. मगर इतना आसान भी तो नहीं भूल जाना वो सारा मंजर. हर दिन मुझे नहीं मालूम था कि मेरा चांद मुझे इस तरह जलाएगा. मुझे नहीं मालूम था मेरा चांद मुझे इस तरह जलाएगा. हर दिन हर रात मुझे इस तरह रुलाएगा. फिर भी तू कहता है कि चांद को तक कर मैं अपने आप को सुकून दूं. कुछ देर तक चांद चुप रहा, मेरी सारी बातें सुनता रहा. फिर कुछ सोचकर बोला, ये जहर पिया ही क्यों तूने, इतनी देर क्यों कर दी तूने. मैं क्या ही बोलती, मेरे पास शब्द नहीं थे. मैं क्या ही बोलती, मेरे पास शब्द नहीं थे. देर की थी मैंने, ये पता था मुझे, और मेरी वफा को तराजुओं में तोला था उसने. ऐ चांद, है तुझसे सिर्फ इतनी गुजारिश, हो सके तो उस खुदा के दर पर जाकर कहना. ऐ चांद, है तुझसे सिर्फ इतनी गुजारिश, हो सके तो उस खुदा के दर पर जाकर कहना कि भूले से भी ऐसी सज़ा ना दे किसी को. भूले से भी ऐसी सज़ा ना दे किसी को. करे वफा अगर कोई पूरे दिल से, करे वफा अगर पूरे कोई दिल से, तो उसके इंतहा ना लेने दे किसी को.
बहुत तकलीफ होती है ऐसी ज़िंदगी को जीने में, बहुत तकलीफ होती है ऐसी ज़िंदगी को जीने में। अच्छा हो ऐसी नौबत आने से वो परवरदिगार सांसें ही ले ले। एक बात ये भी समझ नहीं आती कि ऐसा होता ही क्यों है। एक बात ये भी समझ नहीं आती ऐसा होता ही क्यों है। जो सज़ा सहता है उसको तकलीफ और जो सज़ा देता है उसको सुकून क्यों है। मेरी कहानी को सुनकर चांद भी रो लिया, बोला तेरा इतना गहरा है गम। मेरी कहानी को सुनकर चांद भी रो लिया, बोला तेरा इतना गहरा है गम कि तूने मुझे भी रुला दिया। मुझे तो लगा था हर चांद सुकून देता है, मुझे तो लगा था हर चांद सुकून देता है, लेकिन तेरे चांद ने तो तेरा मकान जला दिया। मैंने भी कह दिया चांद को, जा चांद कहीं दूर जाके बादलों में जाके छुप जा। जा चांद कहीं दूर जाके बादलों में छुप जा, इतना दूर जाके छुप कि मेरे चांद की याद दिलाने मेरे सामने मत आ। बहुत जलाली मैंने अपनी इन आँखों को उस चांद की लौ से, बहुत जलाली मैंने अपनी इन आँखों को उस चांद की लौ से। अब ज़रा तारों से भी मुझे इन आँखों को सेक लेने दे। थैंक यू।